हेलो व्यूवर्स, मेरे चैनल में आप सबका स्वागत है। व्यूवर्स, जैसा कि मैंने कहा था कि बारिश बहुत ज़ोरों से हो रही थी और मैं मेरे सारे बच्चीज़ को जो है सो इंडोर में ला लिया हूँ। और इंडोर में आते ही इनके ने चिक्स आए हैं, ये आप देख सकते हैं चिक्स। और ये जो है सो चिक्स आउटडोर में हुए थे जो कि बड़े हो चुके हैं। अब इनकी मीटिंग फिर से स्टार्ट हो चुकी है। जैसे कि मैं आपको बता रहा हूँ कि ये चिक्स 2 चिक्स है, क्योंकि मेरा बहुत ही पुराना पेड़ है और एक पेड़